हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखे नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे वन प्लस नॉट CE2 5G के बारे में ही। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम फिक्स, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, जैसे कि आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, आपको किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन आता है तो आपको साउंड्स शो नहीं होता, तो आप कैसे साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आपके करिएगा सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप क्या करेगा, साउंड मोड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन दिए जाते हैं, रिंगिंग, वाइब्रेट एंड साइलेंट मोड। तो देखिए अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड वाला ऑप्शन ऑन होगा, अगर आपने साइलेंट मोड वाला ऑप्शन को ऑन किया होगा तो आपको साउंड्स प्राप्त नहीं होगा। तो आपके करिएगा रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिएगा, ऑन कर दीजिएगा रिंगिंग वाला ऑप्शन को। तो आपको जब भी किसी चीज़ का नोटिफिकेशन प्राप्त होगा तो आपको साउंड भी सुनाई देगा, आपको साउंड्स भी शो होगा। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को इनक्रीज़ कर दीजिएगा, यहाँ से आप बढ़ा दीजिएगा। यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट है या नहीं, नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो यहाँ से आप रिंगटोन एंड नोटिफिकेशन टोन को सेट कर दीजिएगा। वाइब्रेट ऑन रिंग की बात करें तो आप इसे जैसे ही ऑन करेंगे तो आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होता है तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करता है। तो आप इसे ऑन करके अपने फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।